हेलो दोस्तों, सभी दोस्तों को सबसे पहले सुबह की राम राम। दोस्तों आज की सुबह बहुत ज्यादा खास है, पूछो क्यों? तो बताता हूँ। दोस्तों आज मुझे मिला एक गिफ्ट बागी रिमाइंड्स की तरफ से, जो कि मुझे ऑनलाइन कॉन्टेस्ट जीतने पे मिला। दोस्तों अगर बागी रिमाइंड्स की बात करें तो एक ऐसा ब्रांड है जो कि एनिमे टी शर्ट बनाता है। दोस्तों जब मैंने इसे ओपन किया तो उसके अंदर से एक टी शर्ट और एक वैल्यूएशन कार्ड निकला। अगर वैल्यूएशन कार्ड की बात करें तो सबसे पहले उसमें बहुत ही अच्छी चीज लिखी हुई थी, हर शॉपिंग का 2% रेवेन्यू पेड़ पौधों के लिए जाएगा। बाकी का आप लोग इसे पढ़ सकते हो, मैं इसे स्क्रीन पे शो कर रहा हूँ। और दोस्तों टी शर्ट की बात करें तो टी शर्ट की क्वालिटी काफी अच्छी है। हम सबका फेवरेट ड्रैगन बॉल जी, गोकू और सिंगोंग बना हुआ है। अगर आप लोगों को इस तरह की टी शर्ट पसंद है तो इनकी वेबसाइट पर जाके बाय कर सकते हैं।